हेलो एंड वेलकम स्टूडेंट्स इन आरकेआईएस साइंस क्लास। आज हम सेवेंथ स्टैंडर्ड का सेकंड लेसन डिस्कस करेंगे जिसका टाइटल है न्यूट्रिशन इन एनिमल्स। इन माय प्रीवियस वीडियोस आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड न्यूट्रिएंट्स एंड न्यूट्रिशन एंड टाइप्स ऑफ न्यूट्रिशन दैट इज ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, हेटरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन and different types of heterotrophic nutrition, that is saprophytic nutrition, parasitic nutrition, symbiotic nutrition and holozoic nutrition. Today in this class, according to your chapter, we will proceed further with the steps of holozoic nutrition. So our title is steps of holozoic nutrition. Or simply you can say steps of digestion. The complete process of digestion can be divided into five types. But before that, what is holozoic nutrition? I would like to tell you again that engulfing of solid or liquid food by animals is called holozoic nutrition. So this process can be divided, or the complete process of digestion can be divided into five steps. First step is ingestion. Ingestion means intake of food. आप सब जानते हैं जैसे हम अपने खाने का इनटेक हाथों से खाना हम खाते हैं, अलग अलग तरह के जो एनिमल्स हैं वो अलग अलग तरीके से फूड का इनटेक करते हैं और इसी चीज को हम इंजेशन के नाम से जानते हैं। द सेकेंड स्टेप इज डाइजेशन, ब्रेक डाउन ऑफ फूड विद द हेल्प ऑफ एंजाइम्स इज कॉल्ड डाइजेशन। सो व्हाट इज डाइजेशन? ब्रेक डाउन ऑफ फूड एंड इट टेक्स प्लेस विद द हेल्प ऑफ एंजाइम्स। आफ्टर digestion, the third is absorption means absorption of soluble nutrients. जो soluble nutrients हैं उनको हमारी body, हमारा blood absorb कर लेता है, absorb कर लिया जाता है body में। so absorption means absorption of soluble nutrients. next is assimilation. Assimilation is actually distribution and utilization of absorbed food. Distribution of food in the body and its utilization, uska use, usi ko hum, so you can simply say distribution and utilization of absorbed food. The last one is ejection. Ejection, you can say excretion. Ejection, excretion of undigested food is known as ejection. So, the complete process of digestion can be divided into these five steps: ingestion, digestion, absorption, assimilation, and ejection, which is actually excretion, or you can say removal of waste. Now we will proceed further with our next topic of this lesson, and next is the process of nutrition in amoeba. This is important one. Look at the board carefully. Nutrition in amoeba. All of you know that amoeba is an aquatic single cell organism. So look here, this is an amoeba nucleus, this is cell membrane, nucleus, and this is cytoplasm. This is cytoplasm, nucleus, cell membrane, and cytoplasm.
These false feet of amoeba are known as pseudopodia. Pseudopodia or false feet. The intake of food in amoeba takes place with the help of these false feet, pseudopodia. जैसे suppose this is food particle. So the cell membrane or the pseudopodia of this amoeba will extend. ये अपने pseudopodia को ऐसे enhance करेगा, increase करेगा to get the food inside. इस खाने को अंदर लाने के लिए. So intake कैसे हुआ? Ingestion. ये जो डायग्राम है ये आपको दिखा रहा है इंजेक्शन कि ये शुडोपोडिया की हेल्प से अपने फूड का इंटेक करता है. सपोज ये इंटेक फूड का कर चुका है अमीबा. अमीबा को कैसे याद बना सकते हैं? बिकॉज इट कीप्स ऑन चेंजिंग इट्स शेप. सो नो नीड टू वरी. दिस इज अगेन न्यूक्लियस साइटोप्लाज्म एंड सपोज दिस इज फूड पार्टिकल्स जिसका इंटेक हुआ था. ये फूड पार्टिकल्स है. अब ये फूड पार्टिकल बॉडी के अंदर आ चुका है, इंटेक हो चुका है. यहां होगा डाइजेशन. स्टेप नंबर टू डाइजेशन. सो अब अमीबा के अंदर जो एंजाइम्स हैं, दीज एंजाइम्स विल वर्क ऑन दिस फूड पार्टिकल एंड दीज एंजाइम्स विल ब्रेक डाउन द फूड इन टू द साइटोप्लाज्म. ये ब्रेक डाउन करेंगे एंजाइम्स की मदद से. इस फूड का ब्रेक डाउन हो जाएगा साइटोप्लाज्म के अंदर. नेक्स्ट न्यूक्लियस अगेन साइटोप्लाज्म. नाउ ये फूड पार्टिकल साइटोप्लाज्म के अंदर एब्सॉर्ब कर लिया जाएगा. याद रखिएगा यहाँ एंजाइम फूड पार्टिकल पर काम कर रहे हैं तो मैंने एरो अंदर की तरफ लगाया है. अब साइटोप्लाज्म और प्रोटोप्लाज्म के अंदर ये फूड पार्टिकल एब्सॉर्ब कर लिया जाएगा. उसे हमने एरो बाहर से दिखाया है, बाहर की तरफ दिखाया है. तो ये थर्ड स्टेप हमारे पास है जो हमारे क्या है एब्जॉर्प्शन. ये एब्जॉर्प्शन को इंडिकेट कर रहा है. इसके बाद नेक्स्ट स्टेप अगर हम लेते हैं, सपोज दिस इज अगेन अमीबा, दिस इज न्यूक्लियस एंड दिस शोज एसिमिलेशन ऑफ फूड. इन फोर्थ स्टेप एसिमिलेशन. इन एसिमिलेशन के अंदर यू कैन नॉट सी द फूड पार्टिकल बिकॉज इट इज ऑलरेडी एब्सॉर्ब. इट हैज बीन एब्सॉर्ब इन साइटोप्लाज्म और प्रोटोप्लाज्म. सो यू कैन नॉट सी द फूड पार्टिकल इन दिस डायग्राम ऑफ अमीबा. यहाँ फूड का अब ये उसको डिस्ट्रीब्यूट हो गया है सारी बॉडी के अंदर एंड अब ये इस फूड को अपने लिए यूटिलाइज करेगा, यूज करेगा. द वेस्ट ऑफ अमीबा और वेस्ट फूड आर जनरली स्टोर्ड इन वेट्रॉन. जो वेस्ट है वो अमीबा के अंदर वेट्रॉन में स्टोर हो जाता है और जैसे ही वेट्रॉन जब वेस्ट से भर जाती है तो सेल मेम्ब्रेन को टच करती है, वहां से सेल मेम्ब्रेन रप्चर हो जाती है और वेस्ट बाहर निकल जाता है थ्रू सेल मेम्ब्रेन. तो आपने देखा इनटेक ऑफ फूड भी सेल मेम्ब्रेन से ही हुआ है और रिमूवल ऑफ वेस्ट भी सेल मेम्ब्रेन से ही हुआ है, जिसे हम बोलेंगे स्टेप नंबर 5 इजेक्शन, रिमूवल ऑफ वेस्ट. सो दिस इज एन इंपॉर्टेंट टॉपिक फ्रॉम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू. बड़ी क्लासेस में भी, टेंथ में भी, स्टैंडर्ड में भी एक इम्पोर्टेंट टॉपिक माना जाता है. तो इसको आप नेगलेक्ट मत कीजिए, इसको डायग्राम के साथ अच्छे से समझिए. आई थिंक इट इज क्लियर एंड नाउ वी विल प्रोसीड फर्दर. नाउ वी विल सुपरफिशियली इन दिस वीडियो आई विल एक्सप्लेन, आई विल नेम द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम. Human digestive system after discussing nutrition in amoeba. So human digestive system, it starts from mouth including teeth, tongue, saliva. After that this tube is
ओइसोफेगस, ओइसोफेगस ट्यूब है जो खाने को लेकर एक जे शेप स्ट्रक्चर में जाती है, यहाँ जिसे हम बोलते हैं स्टमक। स्टमक आगे जुड़ा हुआ है एक 25 सेंटीमीटर लंबी ट्यूब से, जिसे हम कहते हैं ड्यूओडेनम। क्या कहते हैं? ड्यूओडेनम। ड्यूओडेनम में हमारे राइट हैंड साइड से लीवर कनेक्टेड होता है, लीवर विच इज द लार्जेस्ट ग्लैंड ऑफ आवर बॉडी। राइट हैंड, मेरे राइट हैंड साइड में लीवर है यहाँ पर, और लेफ्ट हैंड साइड में ड्यूओडेनम के साथ जुड़ा होता है पैनक्रियास। तो लीवर अपने जूसेस ड्यूओडेनम के अंदर रिलीज करता है, इसी तरह पैनक्रियास भी अपने एंजाइम्स, हॉर्मोन्स, ये हम अगले वीडियोस में डिस्कस करेंगे कि कौन क्या रिलीज करता है, उसका फंक्शन क्या है। तो ये वो ड्यूओडेनम के अंदर रिलीज करता है। ड्यूओडेनम इज द ओपनिंग ऑफ द फर्स्ट पार्ट ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन कैन बी फर्दर डिवाइडेड, स्मॉल इंटेस्टाइन कैन बी डिवाइडेड टू थ्री टाइप्स। फर्स्ट पार्ट इज नोन एज ड्यूओडेनम, देन द बिगेस्ट पार्ट इज इलियम, देन जेजुनम। आफ्टर ऑल्सो ड्यूओडेनम, इलियम, जेजुनम कंबाइन टू मेक स्मॉल इंटेस्टाइन। उसके बाद आती है लार्ज इंटेस्टाइन। लार्ज इंटेस्टाइन कॉलोन से स्टार्ट होती है, कॉलोन, रेक्टम, एनस। माउथ इज आल्सो नोन एज बकल कैविटी। तो इसको हम डायग्रामेटिकली नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि क्या आप डाइजेस्टिव सिस्टम के डायग्राम लगभग सभी बुक्स में दिए गए हैं, आपको देखना चाहिए। लेट मी सम अप अगेन सो दैट यू कैन लर्न इट। माउथ और बकल कैविटी, टीथ, टंग, ओइसोफेगस, स्टमक, ड्यूओडेनम, ड्यूओडेनम के साथ लीवर एंड पैनक्रियास, देन इलियम, जेजुनम, कोलोन, रेक्टम एंड लास्ट पार्ट ऑफ आवर डाइजेस्टिव ट्रैक्ट। डाइजेस्टिव ट्रैक्ट इज आल्सो नोन एज एलिमेंट्री कैनल इज एनस। सो आफ्टर दिस आई वुड लाइक टू डिस्कस इन दिस वीडियो समथिंग अबाउट, आई विल डिस्कस टंग एंड टीथ बोथ। सो फर्स्ट ऑफ ऑल टंग, सपोज दिस इज आवर टंग, सपोज दिस इज आवर टंग, सो आई विल मेक इट मोर करेक्ट, सपोज दिस इज आवर टंग। Briefly you can suppose this is a little bit broad part, you can try this. So there are taste buds, there are many taste buds to detect different kinds of taste on our tongue. हमारी टंग के ऊपर बहुत तरह की टेस्ट बर्ड्स होती हैं जो डिफरेंट तरह के टेस्ट को डिटेक्ट करने में हमारी हेल्प करती है। सबसे अंदर अगर हम देखते हैं तो यहां पर जो टेस्ट बर्ड्स होती हैं वो बिटर टेस्ट को डिटेक्ट करती हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट एरिया है, यहां जो टेस्ट बर्ड्स हैं वो सॉल्ट टेस्ट को डिटेक्ट करती हैं। आप देखिए सोर हमें महसूस होगा, तो लगभग यही पर होता है। हम कई बार टैबलेट लेते हैं तो आप महसूस करेंगे, यहाँ महसूस नहीं होगा, यहाँ जाकर के आपको बिटरनेस या यहाँ जाकर वो सॉरनेस जो है, बिटरनेस टैबलेट की, सॉरनेस सिट्रस फ्रूट्स की, यहाँ आप डिटेक्ट कर पाओगे। जो सॉल्टी टेस्ट है वो लगभग इस एरिया में हम महसूस करते हैं, सॉल्टी टेस्ट। और जो टिप ऑफ द टंग है, जो बिल्कुल फर्स्ट पार्ट है हमारी टंग का, ये इनर पार्ट है, याद रखिए टिप है बिल्कुल आगे का भाग, ये डिटेक्ट करता है स्वीट टेस्ट को। तो इन ब्रीफ आप याद रखिएगा एक छोटा सा डायग्राम बना करके कि इसके ऊपर ये सारी अलग अलग एरियाज हैं और इनको हम कहते हैं क्या है, टेस्ट बड्स। ये टेस्ट बड्स हैं और इन्हीं के द्वारा हम टेस्ट को डिस्कवर करते हैं, टेस्ट का पता लगाते हैं। तो ये जो फर्स्ट है टिप, टिप ऑफ द माउथ,
ये स्वीट टेस्ट को डिटेक्ट करती है, थोड़ा सा टंग पे आप अंदर जाइए वो सॉल्टी टेस्ट को डिटेक्ट करता है, थोड़ा और मिडिल पार्ट से थोड़ा आगे ये सॉल्ट टेस्ट को डिटेक्ट करता है, और जो इनर पार्ट है वो बिटर टेस्ट को डिटेक्ट करता है। सो दीज आर फोर डिफरेंट पार्ट्स ऑफ टंग विच हेल्प अस टू डिटेक्ट डिफरेंट टेस्ट। सो टेक केयर। नेक्स्ट आफ्टर दिस I would like to discuss teeth, their function, types of teeth. Okay, हम teeth अब discuss करने जा रहे हैं। Teeth basically हम दो parts में teeth को divide कर सकते हैं। एक हमारे पास है milk teeth, दूध के दांत जिसको बोलते हैं, और दूसरे हमारे पास है परमानेंट टीथ। अगर हम देखें मिल्क टीथ टोटल 20 होते हैं छोटे बच्चों में, और बड़े एडल्ट्स के अंदर जो नंबर ऑफ टीथ है वो है 30। तो दिस इज द टोटल नंबर ऑफ टीथ, मिल्क टीथ, परमानेंट टीथ। अगर टीथ की हम बात करें तो टीथ को हम वी कैन डिवाइड टीथ इन फोर पार्ट्स, types of teeth. Look here, types of teeth. अगर हम types of teeth देखते हैं, first incisor. The first type of teeth हमारे पास है वो incisor है, जो front teeth है. Front teeth are called incisor. और incisor का काम है to take bite, ये काटने के बाइटिंग के काम आते हैं। नंबर टू जो हमारे पास है वो है कैनाइन, और कैनाइन की वजह से ये अगर हम अपने माउथ के अंदर देखते हैं तो ये नुकीले दांत है दोनों तरफ हमारे माउथ में, यहां बिल्कुल कॉर्नर पर नुकीला दांत है, एक पॉइंटेड टीथ है, ये कैनिन है। कैनिन हम डॉग्स के लिए भी बड़ी यूज करते हैं। तो कैनिन जो है वो टियरिंग टीथ है, ये मांसाहारियों का दांत हम कॉमनली कह सकते हैं, ये टियरिंग टीथ है। फ्लैश वगैरह मांस को जो मांसाहारी जानवर है उसको टियर करने के काम में आता है, तो कैनिन है। उसके बाद जो थर्ड है, देखिए हम थोड़ा सा ले लेते हैं एग्जाम्पल, सपोज ये हमारी जो है, ये हमारा जबड़ा है, तो अगर हम ये फ्रंट के टीथ देखते हैं ये, तो ये कैनिन है और यहाँ ये इनसीजर है, और यहाँ जो टीथ है वो कैनिन है। अब ये एरिया आता है जॉ का, हमारे जबड़े का, तो ये हमारे पास है प्रीमोलर, ये प्रीमोलर है, और जो बिल्कुल लास्ट में है वो है मोलर, ये मोलर टीथ है। तो बिल्कुल फ्रंट में जो टीथ है ये इनसीजर है, फिर कैनिन है, फिर प्रीमोलर है, और फिर मोलर है। ये अरेंजमेंट ऑफ टीथ है, कैनिन ये हमारे पास है प्रीमोलर, इसके बाद कैनिन के बाद प्रीमोलर। प्रीमोलर को हम कह सकते हैं च्यूइंग टीथ, कि जो खाने को चबाने के काम में आते हैं, च्यूइंग टीथ आप प्रीमोलर को कह सकते हो। और जो फोर्थ है वो है मोलर, मोलर जो टीथ है वो है ग्राइंडिंग टीथ, ये खाने को कंप्लीटली ग्राइंड कर देते हैं, ग्राइंडिंग टीथ। सो इट इज आई थिंक वेरी क्लियर दैट देयर आर फोर टाइप्स ऑफ टीथ, इनसीजर, बाइटिंग टीथ, कैनिन, टियरिंग टीथ, प्रीमोलर, चेन टीथ एंड मोलर, ग्राइंडिंग टीथ। अब हम थोड़ा सा और इसके अंदर डिस्कस करेंगे, हम जरा नंबर देख लेते हैं। अब हम डिफरेंट टाइप ऑफ टीथ के लिए केवल फर्स्ट लेटर यूज करेंगे, आई सी पी एम। सो मिल्क टीथ, फॉर्मूला फॉर मिल्क टीथ इज आई सी पी एम, 2021 इज इक्वल टू 20। यहां अगर हम देखें तो आई सी पी एम 2123 अब दैट इज इक्वल टू 32। ये हमारे फॉर्मूले हैं, ये मिल्क टीथ का फॉर्मूला है
ये परमानेंट टीथ का फॉर्मूला है। अगर हम अपने एक ये जो मान लेते हैं, अगर ये जो हम मानते हैं तो ये जो फॉर्मूला है, अगर इस जो का हाफ अगर हम करते हैं तो ये टू हाफ, वन टू, ये लोअर जो है। मान लो ये अपर जो है, इसका भी हमने हाफ कर दिया तो हाउ मेनी हाफ्स आर देयर। निचले जबड़े के दो हाफ है, एक इधर एक इधर, ऊपर वाले जबड़े के भी दो हाफ है, एक इधर एक इधर, तो टोटल हाफ दोनों जबड़ों में, अपर जो लोअर जो में कितने हुए, फोर। तो अगर आप आपको इनका इंडिविजुअल नंबर निकालना है, इंसीजर कितने हैं, कैनिन कितने हैं, प्रीमोलर कितने हैं, मोलर कितने हैं, तो हर एक नंबर को फोर से मल्टीप्लाई कर दीजिए आप। इसको जैसे हमने फोर से मल्टीप्लाई किया तो टू फोर जा एट, इसको हमने किया तो जीरो, इसको किया तो एट, इसको किया तो फोर। अब देखिए आप, हर एक नंबर को हम फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये टोटल नंबर आप देख सकते हैं, एट प्लस एट प्लस फोर क्या आएगा, ट्वेंटी। तो इससे हमें ये पता चला कि हमारे माउथ में टोटल मिल्क टीथ, टोटल इंसीजर कितने हैं, एट, कैरिन कितने हैं, जीरो, प्रीमोलर कितने हैं, एट, मोलर कितने हैं, फोर। ये मिल्क टीथ का फॉर्मूला हमारे पास है। इसी प्रकार से अगर आपको ये पता लगाना है कि ICPM अपॉन 212 32 कैसे है, तो हर एक नंबर को आप 4 से मल्टीप्लाई करते जाइए और उसको ऐड करेंगे तो वो 32 आएगा। और अगर इस फॉर्मूले से आप ये भी बता सकते हैं कि एक एडल्ट के अंदर इंसीजन टोटल कितने हैं, कैनिन टीथ टोटल कितने हैं, प्रीमोलर कितने हैं और मोलर कितने हैं। इसके बाद हम डाइजेशन इन ह्यूमन बीइंग्स और रूमिनेटिंग एनिमल्स को अपने नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। नेक्स्ट वीडियो तो जल्दी ही आपके सामने आएगा। ओके, वेट फॉर दैट, हैव ए गुड डे।